आज हम लोग ग्वालपाड़ी जाने वाले हैं, जिसकी एक विंडो एसी की साउंड प्रॉब्लम है। तो हम लोग टेस्टिंग करने के लिए जा रहे हैं। फाइनली वहाँ पे 2-3 टेक्नीशियन आ गया, उसको समझ में नहीं आ रहा, तो हम लोग फाइनली टेस्टिंग करने के लिए जा रहे हैं। तो एंड तक हमारे वीडियो में बने रहना। तो चलो आप लोगों को फुली दिखाने की कोशिश करता हूँ, तो बने रहना हमारे वीडियो में एंड तक। फाइनली आ चुके हम, आप लोगों को लाइव दिखा रहा हूँ। आवाज़ हो रही है, अब देखिए आवाज़ हो रही है, ख़त्म आवाज़। ऐसे में आवाज़ नहीं हो रही है, आवाज़ हो रही है, ख़त्म आवाज़। ये देखो यहाँ पे हाथ फंसा रहा हूँ, आवाज़ ऐसी आ रही है। अब हाथ फंसाऊँगा, आवाज़ ख़त्म आवाज़। आवाज़ निकाल रहा हूँ, आवाज़ आ रही है, आवाज़ ख़त्म। और इसमें लगभग मैं बहुत कोशिश किया, इसमें आवाज़ नहीं। सो फाइनली हम लोग वहाँ से डिसीज़न फाइनल लेके हम लोग निकल चुके हैं वहाँ से। तो वहाँ पे डिसीज़न फाइनली ये निकला कि वहाँ के जो एसी में कोई दिक्कत नहीं है। जो भी फॉल्ट है उसकी जो थर्माकोल है वो मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट है कंपनी की। तो उसमें चाहे कुछ भी कर ले हम, वो रिपेयर वाले नहीं हैं, उसको हमें करना पड़ेगा। थर्माकोल और ब्लोवर दोनों चेंज करना पड़ेगा, रिप्लेस करेंगे तो वो एसी है जो बिल्कुल हमारा परफेक्ट हो जाएगा और बिल्कुल सही चलेगा। तो चलो ऐसे वीडियो के लिए हमारे चैनल को कर लेना सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी कर देना प्रेस, ताकि जो कि वीडियो बनाऊँ सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट